एक दिन एक नन्ही सी लार्वा दरिया से पानी पी रही थी। अचानक लार्वा का पांव फिसला और वो पानी में गिर गई। वो डूबने ही वाली थी। करीब ही एक दरख्त पर बैठा हुआ तोता उसे मुश्किल में देख रहा था। तोते ने फौरन एक पत्ता तोड़ा और उसे पानी में गिरा दिया। लार्वा उस पत्ते पर चढ़ गई और बच गई। कुछ देर बाद एक शिकारी तोते को पकड़ने आया। उसने तोते पर बंदूक तान ली। लार्वा ने शिकारी को देख लिया और फौरन उसके पाँव पर काट लिया। शिकारी का निशाना दूसरी तरफ हो गया और तोता महफूज तरीके से उड़ गया। सबक: नेकी का बदला नेकी।